गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल के व्लॉग। तो दोस्तों आज हम अपनी राइड पे निकल चुके हैं। तो राइड का काफ़ी मज़ा भी आ रहा है। तो ये हमारा फर्स्ट एक्सपीरियंस है, पहली बार राइड पे जा रहा हूँ, कभी पहले गया नहीं हूँ। तो गाइस अभी हम पहुँच चुके हैं, पठानकोट के नज़दीक पहुँचने वाले हैं। तो अभी शाम के बज चुके हैं 5। तो अभी सफ़र भी काफ़ी लंबा है। तो चलो गाइस वहाँ पर जाके मिलते हैं आपसे।
दोस्तों अभी हम पहुंच चुके हैं अपने रूम में। तो जे हमारा रूम कुछ ऐसे है। तो हमारा रूम काफ़ी बढ़िया हमें अवेलेबल हो गया है। तो जे हमारा वॉशरूम है, वॉशरूम भी काफ़ी बढ़िया है। तो गाइज़ फाइनली हमारा रूम वगैरह का हो गया है। तो अभी हमने जहाँ पे सामान वगैरह अपना फेंक दिया है, ऐसे ही काफ़ी ऐसे ही आते ही इतनी थकावट हो गई थी, क्या बताऊँ आपको। सामान इधर उधर फेंक दिया, कोई बेड पे फेंक दिया, कोई इधर फेंक दिया। तो अभी थोड़ी सेटिंग वगैरह करेंगे रूम की, तो थोड़ा फ्रेश वगैरह हो जाएंगे। तो उसके बाद थोड़ा मार्केट में भी जाएंगे। तो मार्केट में जाके देखते हैं कुछ खाने के लिए मिल जाए। तो अगर कुछ खाने के लिए अच्छा सा बढ़िया सा मिलेगा तो ले लेंगे, पैक करवा लेंगे वहाँ से। तो जहाँ रूम पे ही आके खाएंगे। तो उसके बाद अगर मार्केट में हमें कोई अच्छा सा व्यू वगैरह भी कुछ देखने को मिलेगा तो आपको मार्केट भी दिखाएंगे। तो चलो गाइस आपको दिखाते हैं वहाँ पे मार्केट वगैरह। तो फाइनली गाइस अभी हम अपने रूम में पहुंच चुके हैं। तो गाइस क्या बताऊं आपको, मज़ा भी काफ़ी आ रहा है। तो बाहर खाना लेने के लिए गए थे, इतनी सर्दी है, हो ठंड के मारे हमारी बुरी हालत हो रही है। तो गाइस अभी हमने खाना खाना है। तो रात के अभी टाइम भी काफ़ी हो चुका है, तो अभी 12 बज रहे हैं। तो उसके बाद हमने थोड़ी वीडियो वगैरह भी एडिट कर लेंगे अगर टाइम लगेगा। तो उसके बाद चलो सुबह मिलते हैं आपसे। तो आज के ब्लॉग का जहाँ पे ही एंड करते हैं। तो कल का जो भी जैसा भी हमारा प्लान होगा तो आपको नेक्स्ट ब्लॉग में देखने के लिए मिल ही जाएगा। तो चलो गाइस, आई होप सो आपको आज की वीडियो हमारी अच्छी लगी हो। तो अगर गाइस आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए।